दोस्तों ये है होंडा एसपी शाइन सीबी शाइन 125 सीसी बाइक और ये BS4 मॉडल बाइक है। और इस बाइक को जब हम चलाते हैं, जब रनिंग लेते हैं, थोड़ी बहुत स्पीड में जाते हैं तो पीछे से कट जैसा आवाज़ करता है, बहुत ही बुरा आवाज़ करता है। ऐसा लगता है जैसे कि इसका बेयरिंग टूट गया हो, ठीक है। या फिर जिस तरीके से चैन लॉक ख़त्म हो जाती है उसके वजह से भी आवाज़ करता है, उस तरह का हमें लग रहा था कंप्लेन। तो हमने इसे जो खोला तो हमने देखा कि इसका बेयरिंग भी ठीक है। देखिए बेयरिंग हटो, तो ये देख सकते हैं इसमें 636203 लगता है इसमें बेयरिंग, ये देखिए, और 6301 चक्का में लगता है। तो सभी बेयरिंग को मैंने खोल कर देखा तो बेयरिंग बिल्कुल ठीक ठाक निकला, बेयरिंग में कोई कंप्लेन नहीं था। और मैंने इसको दोबारा पेट्रोल से वॉश करके नया ग्रीस इसके अंदर डाल दिया। तो अब मेरे समझ में ये आ रहा है कि ये आवाज़ आखिर कहाँ से आ रही है, जबकि इसमें चैन लॉक भी नहीं है। अब होंडा वाले जो क्या कर रहे हैं कि वो चैन जो दे रहे हैं वो ओरिंग रबड़ वाला दे रहे हैं और साथ में इसमें लॉक नहीं होता है। तो उसी तरीके से इसमें दिया गया है इस बाइक में। ये होंडा शाइन बाइक है और इसमें जो चैन दिया गया है दोस्तों, इसके अंदर एक रबड़ लगा हुआ होता है। इसके अंदर ये जो लगा हुआ है ये पत्ती, इसके अंदर एक रबड़ दिया जाता है दोनों तरफ, तभी इसके ऊपर से इस पत्ती को ठोका जाता है। और दोनों पत्ती में ये चार रबड़ एक बूश में लगाया जाता है, दोनों बूश में दो रबड़ करके। जिस तरीके से हम देखते हैं कॉइल प्लेट में रबड़ होता है हीरो होंडा की बाइक में, उसी तरीके से उतना ही छोटा रबड़ इसके अंदर भी होता है और इसीलिए जल्दी से ये चैन लूज नहीं होती है, हमने ये देखा है। और ये गाड़ी देखिए कि काफ़ी चल चुकी है, लमसम 25,000 किलोमीटर चल चुकी है। और अभी स्पॉकेट भी इसका देख सकते हैं कि स्पॉकेट भी बिल्कुल सही सलामत है। दोस्तों हमने ये देखा कि इसका जो स्पॉकेट का पीछे वाला स्पॉकेट का जो दांत है, टी है, ये थोड़ी बहुत एक साइड घिसा हुआ है और ये एक तरफ से ये टेढ़ा है थोड़ा, देखिए। तो हमें इससे भी हमें लगता है कि इसके वजह से भी आवाज़ कर रहा हो, लेकिन हम इसे कुछ नहीं करेंगे। कई बार क्या होता है, इसे हम अगर पलटी कर देते हैं तो चैन बबलिंग होने लगता है, सही प्रकार वो रनिंग नहीं करेगी, दौड़ेगी नहीं, वो बबलिंग होगी, ऊपर नीचे होगी। इसीलिए अगर ये करना चाहे कि हम इसको उल्टा करके लगा दें, पलटा के लगा दें, तो ये हमारे लिए ठीक नहीं होगा, ठीक है। तो मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैं ये काम करने जा रहा हूँ कि इसे लगा के पूरा फिटिंग करके मैं इसको पहले तार ब्रश से इसको सफाई करूँगा। उसके बाद एक बार मैं पेट्रोल से वॉश करके देखता हूँ कि ये आवाज़ सही होती है नहीं होती है। अगर ये आवाज़ ठीक नहीं होगी तो हमें ये पूरा कंप्लीट चेंज करना होगा, या फिर अगर कंप्लीट चेंज नहीं करते हैं तो एक बार इस पॉकेट को ऊपर उस तरफ से लगा कर देखें, पलटा कर देखें। इसमें ऐसा कुछ नहीं है उल्टा सीधा, इसमें कोई घाट नहीं बनी हुई है इसके अंदर। जिस तरीके से हम पैशन प्रो में देखते हैं कि यहाँ पे घाट बनी हुई होती है, वो चीज़ें इसके अंदर नहीं है। हम उल्टा करके भी लगा सकते हैं अगर नहीं होता है तो। अगर बबलिंग होने लगेगा ज़्यादा ऊपर नीचे, चलने पर ज़्यादा ऊपर नीचे अगर होता है तो फिर वापस इसको जिस तरीके से लगा हुआ था वैसे ही लगा दें। तो चलो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से चैन की सफाई होनी चाहिए। तो चैन की जो सफाई करेंगे हम पेट्रोल से ही करेंगे, केरोसिन ऑयल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि केरोसिन ऑयल किसी भी हालत में दोस्तों ये ठीक नहीं रहता है इसके अंदर। अब उससे बेहतर है कि डीजल का इस्तेमाल करें, लेकिन केरोसिन ऑयल में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। फाइनली देखिए मैंने चैन को सफाई कर दिया पेट्रोल के ज़रिए से, और इतना अच्छा सफाई हो गया, बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने साफ़ किया इसको, ये देख सकते हैं। हालांकि दोस्तों ये इस चैन को पेट्रोल से साफ़ करने का नहीं है, क्योंकि इसके अंदर रबड़ लगाया गया है, तो मैंने साफ़ कर दिया फिर भी, क्योंकि मैंने पेट्रोल से साफ़ किया। रबड़ इतना है कि ये बिल्कुल सूखा हो गया, ये गीला नहीं रहना चाहिए। केरोसिन का जो हम यूज़ करते हैं या डीजल का यूज़ करते हैं वो गीला रह जाता है, सही तरीके से सूखता नहीं है। और पेट्रोल जो हम यूज़ करेंगे ना वो सारे सूख जाएंगे, वो हवा की वजह से उड़ जाती है वो। तो ये मैंने कर दिया और हमारे ख्याल से अब ये चैन आवाज़ नहीं करेगी। चलो मैं इसे चला कर देखता हूँ और थोड़ा पहले मैं ऑयल भी डाल देता हूँ इसके अंदर। अगर इतना करने पर, ये सही करने पर अगर नहीं होती है तो आप क्या करेंगे, इस पॉकेट को पलटी कर देंगे, इस पॉकेट को खोल कर उल्टा करके लगा देंगे, तो हमारे हिसाब से बिल्कुल कन्फर्म है कि आवाज़ बंद हो जाएगी। क्योंकि अगला इस पॉकेट जो होता है ये टेढ़ा हो जाता है इसका दांत, और इसकी वजह से भी ये ज़्यादा आवाज़ करता है। मैंने कई बार इस तरह का काम किया है, अगले इस पॉकेट को ही पलटी करके। और लगान रहे कट लो कट तो आधा लीटर पेट्रोल बर्बाद करना पड़ेगा तुरंत।
जाओ भाई चला कर देखो गाड़ी। आओ हिला ही रे ये हिलता है भाई सब। चला के देखते रहे। नट टाइट कर दो नो कुल्ली रहो होया तो दोस्तों इतना कुछ करने के बाद भी चैन का आवाज़ बंद नहीं हुआ। मैंने गियर के स्पॉकेट जो होते हैं पीछे का वो मैंने उसका बेरिंग भी साफ़ किया, मैंने चक्का का बेरिंग साफ़ किया, बेरिंग भी टूटा हुआ नहीं था कोई भी। और मैंने चैन को भी क्लीन किया, चैन अच्छी तरीके से मैंने साफ़ किया पेट्रोल से। और फ्रंट स्पॉकेट भी मैंने पलटी करके देखा, लेकिन आवाज़ सही नहीं हुआ। तो ऐसे हालात में दोस्तों लास्ट ऑप्शन यही होता है कि हमें पूरा कंप्लीट चेंज करना चाहिए। ये ज़रूरी नहीं है कि चैन का पूरा टीक उसका जो बुश है वो ख़राब होगा तभी चैन ख़राब होता है, या फिर स्पॉकेट का सारे दांत ख़त्म हो जाते हैं तभी ख़राब होती है। तो ऐसा नहीं है। अगर आवाज़ बंद नहीं होती है, आवाज़ ज़्यादा करने लगे किसी भी हालात में, अगर वो ठीक नहीं हो रहा है, कुछ भी सर्विस करने पर ठीक नहीं होता है, तो हमें पूरा सेट चेंज करना चाहिए। और पूरा सेट का जो MRP होता है, उसका जो प्राइस होता है दोस्तों, वो 1000 के लमसम में होता है। चाहे आप रोलन का ले लीजिए, डायमंड ले लीजिए, या फिर DID का ले लीजिए, किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं। वो 1000 के आसपास आती है। और इसका जो रनिंग जो वैलिड होती है, जो इसका जो कम से कम 30,000 हम लोग मान के चलते हैं। किसी किसी का उससे ज़्यादा भी चल जाता है अगर सही देखभाल करते हैं, बार बार वो चैन को क्लीन करवाते हैं या फिर वो टाइट करवाते हैं, हमेशा देखभाल करते हैं, चैन को सूखा नहीं चलाते हैं, तो फिर जो ज़्यादा चल जाती है। और किसी किसी का तो 10,000 में भी ख़राब हो जाता है, जो ध्यान नहीं देते उसके ऊपर बिल्कुल भी, ऑयल नहीं डलवाते हैं, फिर ज़्यादा चैन को लूज कर दिया, उसको बराबर यूँ ही चलाते जा रहे हैं, तो उनके वजह से एक साइड दांत घिस जाते हैं, जिससे जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि एक साइड दांत टेढ़ा हो गया है, तो ये ज़्यादा लूज चलाने की वजह से। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से फ़ायदा होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।